कुछ नहीं देखना बेंचन। क्या हो रहा है? छोड़ना नहीं एक्सीलेटर। ये भाई, अरे भाई साहब, अरे साला कितना पानी। ये देखिए ये गाड़ी बैठ गई, फंस जाएंगे इसमें, ये भी ध्यान रखना। हाँ। तो करने दो बुद्धि वालों को। ये उछल गई भाई। अरे यार ये अंदर घुस गया। सभी लोग गाली दे रहे हैं ऊपर को। अरे देने दे बेंचो गाली। मैं ये कह रहा हूँ यार, ये रास्ता, हाँ एक्सीलेटर छोड़ना नहीं साला एक्सीलेटर। आप कोई दिक्कत नहीं, अंदर बढ़ने दे, लेकिन एक्सीलेटर छोड़ना नहीं। पानी भी आ गया गाड़ी। बात थोड़ा सा आ रहा है। बस ये अब निकलने वाली है। लगा रखना, पैर लगा रखना। गाड़ी बोलते हो 4 व्हीलर मुझसे उछल के गिर रही है। गलत चला एक्सीलेटर। अरे यार एक में चला। निकल गया। ऑटो कर दी, ऑटो कैसे कर रहे हैं? और ये बाइक किसी ने एक में रख, गियर मत चेंज कर। बाइक